समाजसेवक शिवाजी रगडे यांच्या वतीने दावते इफ्तार पार्टीचं आयोजन करण्यात आलं दरवर्षीप्रमाणे यंदाही माजी आमदार पप्पू कलानी ओमी कलानी पंचम कलानी यांच्या मार्गदर्शनाखाली समाजसेवक शिवाजी रगडे यांच्या वतीने सम्राट अशोकनगर उल्हासनगर तीन सुन्नी जामा मस्जिद फातिमा मस्जिद रेणुका सोसायटी अंजुमन इस्लाहुल मस्जिद गांधीनगर एकत्र इफ्तार पार्टीचं आयोजन करण्यात आलं मुस्लिम धर्मियांचा पवित्र रमजान महिना सुरू असून उपवास सोडण्यासाठी नुकतेच रोजा इफ्तारचं आयोजन करण्यात आलं होतं रोज इफ्तार पार्टी मोठ्या उत्साहात पार पडली सामाजिक सलोखा राखण्यात इफ्तार पार्टीची मोठी मदत होत असल्याचं मत समाजसेवक शिवाजी रगडे यांनी व्यक्त केलं यावेळी या कार्यक्रमात शुभेच्छा देताना ते म्हणाले की सामाजिक सलोखा आणि एकात्मतेसाठी सर्व समाजातील लोक एकत्र येणं आवश्यक आहे सर्व धर्मांमध्ये समानतेची जाणीव निर्माण करून आपापसातील बंधुभाव वाढवण्यासाठी प्रयत्न करणं गरजेचं आहे हिंदू मुस्लिम बांधव एकमेकांच्या सणात एकत्र येत असतात डॉक्टर बाबासाहेब जयंती असो किंवा रामनवमी रमजान ईद असो सर्व हिंदू मुस्लिम बांधव सहभागी होऊन सण एकत्र साजरा करत भाईचाराचा सलोखा राखून एक वेगळा संदेश देण्यासाठी विशेष कार्यक्रमांचं आयोजन होणं सुद्धा महत्वाचं आहे सामाजिक सलोखा राखण्यात इफ्तार पार्टीची मोठी मदत होत असून त्यामुळे विचारांची देवाणघेवाण होते आपण सर्व एक आहोत ही भावना वृद्धिंगत होण्यासाठी रोजा इफ्तार पार्टी महत्वाची आहे दोन समाज एकत्र आल्यानं मतभेद दूर होऊन बंधुभावना वाढीस लागण्यास मदत होणार आहे अशा सणांमुळे हिंदू मुस्लिम बांधव मनापासून एकत्र येतात तसेच यावेस अब्दुल भाई समाजसेवक महेश आहूजा सीमा आहूजा गजानन शेड़के सविता तोरणे फिरोज खान कार्यकर्ते व स्थानिक रहिवासी मोटे संख्या ने उपस्थित होते हो हर साल की तरह इस साल भी रमजान में सम्राट अशोक नगर में पैनल नंबर 12 में आज या पप्पू कलानी साहब के मार्गदर्शन में उमी भा, उमी भाई पंचम भाभी जी के मार्गदर्शन में यहाँ पर इफ्तार का आयोजन हुआ है हर साल की तरह सविताताई शर्क़ साहब फिरोज भाई आ, सीमा ताई, इनके सभी के सहयोग से ये यहाँ पर इफ्तारी का हमने आयोजन किया है आ, सच तो आ, मुस्लिम भाइयों के लिए रमज़ान बहुत ही आ, पाक महीना है सब रोज़ेदार महीना भर रोजे रखते हैं तो एक हमारा एक कर्तव्य बनता है कि हमारे देश में सभी जाति धर्म के लोग रहते हैं और जब से हमने देखा है तब से पैनल बारह में हम सभी जाति धर्म का सम्मान करते हुए सभी के जो प्रोग्राम है बड़े उत्साह के साथ मनाते हैं और इफ्तारी भी हर हर साल उत्साह के साथ मनाया जाता है आज भी यहाँ पर सोनिया साहब के सहयोग से माता श्री राम अम्बेडकर विद्यालय में ये इफ्तारी का यहाँ पर आयोजन किया यहाँ पर स्वयं हमारे मार्गदर्शक हमारे ज्येष्ठ नेता इस शहर के उद्धार करते पप्पू कलानी साहब यहाँ पर आए हैं सोरने साहब है तमाम गण माननीय व्यक्ति और मुझे बहुत ही खुशी हुई कि अब्दुल बाबा जी यहां पर आके आशीर्वाद देके गए हैं और उन्हें के साथ साथ शहर से उल्लासनगर से अंबरनाथ से और बहुत जगह से कई गणमान्य व्यक्ति यहां पर आए जिनका नाम लेना असंभव है तो मैं सबका दिल से शुक्रिया अदा करता हूं और आने वाली ईद की पूरे शहरवासियों को पूरे देशवासियों को मैं आपके माध्यम से बधाई देता हूँ अभी से ईद मुबारक की बधाई देता हूँ और आपके सहयोग के लिए मेरे तमाम साथियों का जिन्होंने यह आयोजन में सहयोग किया सभी का दिल से शुक्रिया और हम इसी तरह से चाहे कोई भी जाति के कोई भी धर्म के लोग हो हम एक दूसरे का इसी तरह सम्मान करेंगे एक दूसरे के संस्कृति का सम्मान करेंगे और एक दूसरे को साथ लेकर ही जैसा पप्पू कालनी साहब हमेशा कहते हैं कि हमें सबका साथ चाहिए हम सबके सुख दुख में जाना चाहिए सबको हमने समझना चाहिए उसी को हम आगे बढ़ाते हुए एक सौंदर्य का उदाहरण पेश कर रहे हैं और बड़े प्रेम मोहब्बत से हम यहाँ पर रहते हैं और एक दूसरे का सहयोग करते हैं ऐसे ही हम आगे करते रहेंगे यही मैं आशा करता हूँ और फिर एक बार पाक रमजान की और आने वाले ईद की मैं सभी को बधाई देता। शुक्रिया मुस्लिम भाई लोग रहते हैं पैनल नंबर बारह में जितने भी मुस्लिम भाई लोग रहते हैं हमेशा हमारा भाईचारा रह चुका है बीच में भी हमारे साथ में आ, पैनल इशरत खान के साथ चुनाव चुनाव हम, चुनाव चुनाव हम में दोनों खड़े रहे थे और इशरत खान को हमने इस वार्ड से इस पैनल से चुनके लाए थे इतनी मोहब्बत ये मुस्लिम भाई लोगों के साथ में हमारी है और मैं यही उम्मीद करता हूँ कि ये जो पूरा देश में ये माहौल बनते जा रहा है कि कोई अलग सा कोई एक समाज को टारगेट करने जा रहे हैं आप आपको सबको सोचना होगा और सब इकट्ठा रह के उस बात का मुकाबला करना होगा इस आज के दिन मेरी आपको सबको शुभकामना देता हूं बस अशोकनगर इथे इफ्त्यार पार्टी केली बहुसंख्येने मुस्लिम माझे भाऊ सगळे इथे हजर होते आणि खूप आनंदाने त्याचा आनंद घेतला या पार्टीचा सगळे खूप आनंदाने इफ्त्यार पार्टीचा आनंद घेत होते आणि असंच दरवर्षी इथे हा प्रोग्राम केला जातो आणि ह्या प्रोग्रामला आम्ही नेहमी हजर असतो मलाही फार आनंद होतो हा बघून आणि खरोखरच माझ्या सर्व मुस्लिम बांधवांना त्यांच्या हार्दिक शुभेच्छा आणि आता थोड्याच दोन तीन दिवसामध्येच ईद हा त्यांचा जो सण आहे तो येत आहे तर मी त्यांना ईदच्या हार्दिक शुभेच्छा देऊ इच्छिते हॅपी ईद